पत्नी से तलाक लेने के लिए संजू कोर्ट पहुंचा। जज, तुम्हें तलाक क्यों चाहिए? संजू, जज साहब, मेरी पत्नी मुझसे लहसुन छिलवाती है, प्याज कटवाती है और बर्तन मंजवाती है। जज, इसमें दिक्कत क्या है? लहसुन को थोड़ा गर्म कर लिया करो, आसानी से छिल जाएंगे। प्याज को काटने से पहले फ्रिज में रख दिया करो, काटने के समय आंखें नहीं जलेंगी। बर्तन मांजने से 10 मिनट पहले पानी भरे टब में डाल दिया करो, आसानी से साफ हो जाएंगे। संजू, समझ गया हुजूर, अर्जी वापस ही दे दो मेरी। जज, क्या समझे? संजू, यही कि आपकी हालत मुझसे भी ज्यादा खराब है।